इसको बताओ तो सही यार, दिन हो गया। 2 बंदे हैं उसके, पीछे 3-4 और कोबरा एक ही उड़ा रहा है। यस कोबरा। वो पीछे 3 आ रहे हैं। हमारे ऊपर आएंगे, देखो ऊपर आएंगे। कोई नालायक पायलट होगा तभी ऊपर आएंगे। रोज गार्डन में है यार एडिटर्स। वो इधर मारो जबरदस्त। चकलाला से उड़ाएगा, फिर ये वापस चले जाते हैं जहाँ से आते हैं। क्या बात है, क्या बात है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। यार पायलट को फोन करो जो अंदर बैठा है यार, उसे तो बिलाल महसूद इधर है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ओए गिरने लगा, ओ बंदा गिर गया, बंदा। ओए अंदर देखो, उधर देखो यार। दरवाजा बंद करो, दरवाजा नहीं है। बंद के जा सकते हैं। यार इस पे स्टील्थ हेलीकॉप्टर कौन सी है? स्टील्थ मिसाइल होता यार है। वो एक पीछे रह गया, क्यों? इसी क्लास लेंगे ना इधर, इसी क्लास लेंगे। क्या ये इसका बैलेंस खराब हो रहा है, गिर रहा है ना। ये एक साइड पे ये पीछे रह गया। वो जो वो आ रहा है ना, वो बहुत जदीद हेलीकॉप्टर है। वो बहुत जदीद हेलीकॉप्टर है, वो जो आ रहे हैं ना 3। भाई ने करोड़ों रुपया खर्च किया कि जगह लेके दी ताकि आप ये देख सकें। वहाँ धूप में बैठे रहते। ये किले किस्म के इसकी तो दुम नहीं है, दुम नहीं है इसकी तो। दुम कटी हुई है, दुम कट जहाज नई चीज़ है यार। बस टैंक आएंगे, टैंक खालिद वकार टैंक है। खालिद वकार टैंक।